मैं अपनी कविता पर आती हूँ। मेरी कविता का शीर्षक है आज के रिश्ते। आज के रिश्ते कहाँ इतने सच्चे हैं, हम तो सिंगल ही अच्छे हैं। नहीं मतलब इनके दिल तक गई है ये बात, मैं समझ गई। आज के रिश्ते कहाँ इतने सच्चे हैं, भाई हम सिंगल ही अच्छे हैं, मेरी कविता के शीर्षक है। लेकिन दिल कहाँ समझता है, दिल कहाँ समझता है। दिल कहता है कि भाई कोई होना चाहिए जो रात में तुमसे पूरी रात बात करने की जिद पे आ जाए। कोई होना चाहिए जिसकी 2 मिनट की नजरें भी कीमती हो जाएं। कोई होना चाहिए जो तुम्हारा हाथ थामे और सूनी सी सड़कों पर लंबे रास्ते का राही हो जाए। कोई होना चाहिए जिसकी एक मुलाकात का वो आखिरी पल और वो बाय थोड़ा मुश्किल सा हो जाए। पर दिल कहाँ मानता है कि आज के रिश्ते कहाँ इतने सच्चे हैं, इसीलिए हम सिंगल ही अच्छे हैं। फिर भी ये मन है ना, इसको समझाना थोड़ा मुश्किल है और ये कहता है कि कोई होना चाहिए जो हल्के हाथों से तुम्हारी उंगलियों को सहलाए। कुछ तुम्हारी सुने, कुछ अपनी सुनाए। कुछ तुम्हारी सुने और कुछ अपनी सुनाए, और मुलाकात के वो आखिरी दिनों में वो बाय कहना उसका मुश्किल हो जाए। कोई होना चाहिए जो घिसे पिटे तुम्हारे हर एक घिसे पिटे किस्से पर झूठा मुस्कुराए और तुम्हारी बाइक के हॉर्न पर बालकनी में आ जाए। कोई होना चाहिए जिसके साथ आसमान के तले गुजरे पलों को तुम याद करो और शर्मा के वो जुल्फें अपने कानों के पीछे छुपाए। पर ये नादां दिल है ना, इसे कौन समझाए कि आजकल के रिश्ते कहाँ इतने सच्चे हैं, इसीलिए तो हम सिंगल ही अच्छे हैं। पर ये दिल जानता है कि एक टाइम पे हमने भी मोहब्बत की थी। हम भी दौड़ा करते थे स्कूल बस के पीछे और पीछा करते थे खिड़की से झांकते उस दुपट्टे का। हम क्लास से ज़्यादा बैठा करते थे उस टप्पी पर जहाँ कुल्हड़ की चाय मिलती थी, क्योंकि दोस्तों ने कहा था वो अपने दोस्तों के साथ अक्सर यहाँ आया करती थी और उसको एक झलक के लिए सुबह से शाम हो जाया करती थी। मैंने दिल की सुनी और इजहार कर दिया। फिर मेरे इजहार और उनके इनकार के किस्से अब भी कुरेदे जाते हैं। बहुत अरसा हुआ इस बात को, पर मेरे दोस्त अब भी उन्हें भाभी कह के बुलाते हैं। बहुत अरसा हुआ इस दोस्त को। लेकिन आगे है कि रात भर जागे हैं, उनके घर के बहुत चक्कर लगाए हैं, उनको समझ शीशे से बहुत देर तक अकेले में बतियाए हैं। फिर जाके समझ आया, बहुत देर तक अकेले में बतियाए हैं और फिर जाके समझ आया कि जिंदगी के कितने खूबसूरत पल हमने इस मोहब्बत के चक्कर में गंवाए हैं। फिर जाके समझ आया कि जिंदगी के कितने खूबसूरत से पल इस मोहब्बत के चक्कर में गंवाए हैं। और तब ये बात आम हो गई कि आज के रिश्ते कहाँ इतने सच्चे हैं, इसीलिए भाई हम सिंगल ही अच्छे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आज बस लौट जाना चाहता हूँ, आज बस लौट जाना चाहता हूँ, अब सुकून चाहता हूँ। गुजारिश सिर्फ इतनी है आप लोगों से कि जब तक लाइन दिल पे ना लगे ना, तब तक ताली नहीं बजाना। मैं थोड़ा समय भी देखना चाहता हूँ कि मैं कहाँ तक लिख पा रहा हूँ। जब तक दिल तक न लगे ताली नहीं बजाना। कि आज बस लौट जाना चाहता हूँ और अब सुकून चाहता हूँ। शिकायत नहीं है अब किसी से मुझे, शिकायत नहीं है अब किसी से मुझे, क्योंकि अब मैं रिहाई चाहता हूँ। आज बस लौट जाना चाहता हूँ। क्या करोगे हिसाब करके मेरे दर्द का? क्या करोगे हिसाब करके मेरे दर्द का? किसका कितना हिस्सा था इस बात को जानकर? क्या करोगे हिसाब करके मेरे दर्द का? किसका कितना हिस्सा था जानकर इस बात का? अब याद भी नहीं होगा कि किसका कितना हिस्सा था। अब याद भी नहीं होगा किसी को सबब मेरे मर्ज का। तो क्या करोगे हिसाब करके मेरे दर्द का? डर अब अंधेरी रातों से नहीं लगता, डर अब अंधेरी रातों से नहीं लगता, क्योंकि रातें अपने आगोश में सुला देती हैं। डर अंधेरी रातों से नहीं लगता, क्योंकि रातें अपनी आगोश में सुला देती हैं। डर रोशनी की किरणों से लगता है, क्योंकि रोशनी साफ साफ दिखा देती है। और मैं अब कुछ देखना नहीं चाहता, मैं अब कुछ देखना नहीं चाहता, मैं बस अब सुकून चाहता हूँ। तुम पूछोगे तुम्हें किस बात का दर्द है अजनबी, तुम पूछोगे तुम्हें किस बात का दर्द है अजनबी, पर अब मैं इस सवालों को सुनना ही नहीं चाहता।
तुम पूछोगे मुझसे किस बात का दर्द है अजनबी, पर अब मैं इन सवालों को सुनना ही नहीं चाहता, क्योंकि समझाना मुझे आता नहीं और खामोशी तुम समझ नहीं पाओगे। समझाना मुझे आता नहीं और खामोशी तुम समझ नहीं पाओगे, तो बस दर्द कैसा, किसने और किसने दिया, अब मैं सोचना ही नहीं चाहता। ये कविता नहीं कहता मैं कविता नहीं कहता। ना पता है कि नज्म क्या होती है, मैं कुछ नहीं जानता। ये कविता क्या होती है मुझे नहीं पता, नज्म क्या होती है मैं नहीं जानता। बस लिखता हूं जब समझ नहीं पाता खुद को, बस लिखता हूं जब समझ नहीं पाता खुद को, उलझ जाता हूं अपने ही एहसासों में, तब सुलझा लेता हूं शब्दों को कागज पे उतार के। तुम्हें कभी पसंद आएंगी, तुम्हें कभी पसंद आएंगी तो कभी समय की बर्बादी लगेगी, तुम्हें कभी पसंद आएंगी तो कभी समय की बर्बादी लगेगी, क्योंकि मैं बस लिखता हूं जब मुझसे मेरा वजूद नहीं संभलता। मैं लिखता हूं जब मुझसे मेरा वजूद नहीं संभलता, दर्द सांस नहीं लेता, बहुत घुटन सी होती है। मैं लिखता हूं जब मुझसे मेरा वजूद नहीं संभलता, दर्द सांस नहीं लेने देता, मुझे घुटन सी होती है। तब शब्दों से सांसें उधार मांग कर आता हूं, तब शब्दों से सांसें उधार मांग कर ले आता हूं कुछ सांसें, और निकाल देता हूं अपने दिल में चुभी हुई फांसें। मैं अब कुछ नहीं चाहता। बात अजीब है मुझे पता है, बात अजीब है मुझे पता है, क्योंकि मैं लिखता हूं जब कुछ कहना चाहता हूं और कह नहीं पाता। मैं लिखता हूं जब कुछ कहना चाहता हूं मैं कह नहीं पाता, कुछ सुनना चाहता हूं पर आवाज नहीं होती, सोना चाहता हूं पर नींद नहीं होती, रोना चाहता हूं पर आंसू नहीं होते। मुझे नहीं पता लिखावट के कायदे, मन बहलाने वाली सारी कवायदे। मैं लिखता हूं जब खुद से दूर जाना चाहता हूं, मैं लिखता हूं जब खुद के आगे हार जाना चाहता हूं। मैं बस अब ठहर जाना चाहता हूं, मैं बस अब रिहाई चाहता हूं। थैंक यू। तो मेरा नाम वर्षा सिंह तोमर है और आप सभी के लिए मैं 4 लाइन बोलूँगी, अच्छी लगे तो तालियां बजाना। आज गुस्ताखी करते हैं, चलो तुमसे बात करते हैं। आज सारे जख्मों को अपने बेपर्दा करते हैं, चलो तुमसे बात करते हैं, चलो तुमसे बात करते हैं। तो जब हम प्यार में होते हैं तो रंगों से दोस्ती हो जाती है, रंग अपने लगने लगते हैं, मतलब सब कुछ अच्छा लगता है। और जब दिल टूट जाता है, भरोसा उठ जाता है, तो ज़िंदगी ब्लैक एंड वाइट सी हो जाती है। वही रंग चुभने लगते हैं, किसी से बात करने को दिल नहीं चाहता। तो उसी पर लिखा है कि वो नीला आसमान, वो काले सुनहरे पक्षी, वो लाल पीला आग बबूला सूरज, वो चांदी से चमकता चांद और उसकी चांदनी, वो चमकीले जुगनू, वो हरे पत्तों से लदे पेड़ पौधे, वो लाल लालिमा भरे उस बच्चे के गाल, ये इतने सारे रंग और इनके सदके मुझे जीने को आवाज़ लगाते हैं, मुझे जीने को आवाज़ लगाते हैं। शुक्रिया। और मैं जो ज़िंदगी से ज़्यादा खुश नहीं हूँ, या यूँ मान लीजिए दिल टूट चुका है और भरोसा उठ चुका है, असल में ऐसा नहीं हुआ, बस इन सबको एक फीका सा जवाब दे देती हूँ। और आगे आने वाली लाइन्स में आप देखिएगा कि वो अभागन औरत जिसका पति अब नहीं रहा, उसे रंगों को त्यागने पर मजबूर किया जाता है और वहीं किसी दुल्हन को लाल जोड़े में सजाया जाता है। और इसी दुनिया के किसी एक कोने में सफ़ेद कपड़ों में दुल्हन होती है तो काले कपड़ों में मातम मनाया जाता है। और ये रंगों को मुझे अलग अलग देखने पर मजबूर क्यों किया जाता है, और ये एक रंग के इतने सारे पहलू क्यों हैं? आखिर क्यों रंगों को मजबूर किया जाता है? क्यों रंगों को हमने बांट कर रखा है? क्यों रंगों को हमने बांट कर रखा है? शुक्रिया। और देखिएगा कि खुशियों को, गमों को रंगों से तोला जाता है। आखिर क्यों रंग को आज़ाद छोड़ा नहीं जाता, और अनचाहे रंगों को क्यों किसी पर थोपा जाता है? इंसानों ने रंगों को आखिर क्यों बांट रखा है? इंसानों ने रंगों को आखिर क्यों बांट रखा है?
आखिर क्यों रंगों का अपने हिसाब से आकलन किया जाता है? आखिर क्यों रंगों का अपने हिसाब से आकलन किया जाता है इस रंग बिरंगी दुनिया में? क्यों गमों का दामन महकता है, चहकता है? इस रंग बिरंगी दुनिया में क्यों गमों का दामन महकता है और चहकता है? रंगों से भरी झोली, रंगों से भरी झोली, अपना कोई रंग क्यों नहीं होता उसका? अपना कोई रंग क्यों नहीं होता उसका? और रंगों के मायने बदलना क्यों इंसान से सीखा जाता है? रंगों के मायने बदलना क्यों इंसान से सीखा जाता है? रंग खूबसूरत है, रंग खूबसूरत है तो काली देह का इंसान हमें क्यों नहीं भाता? तो काली देह का इंसान हमें क्यों नहीं भाता? और हरा रंग मुसलमानों का है, आखिर क्यों हमने रंगों को बांट रखा है? आखिर क्यों हमने रंगों को बांट रखा है? शुक्रिया। रंग रंग होता है, कोई जाति या बिरादरी नहीं, रंग आज़ाद होता है जो चाहे उसका होता है। रंग आज़ाद होता है जो चाहे उसका होता है। काली चमड़ी भी सुंदर होती है, सफ़ेद साड़ी भी रंगीन होती है। काली चमड़ी भी सुंदर होती है, सफ़ेद साड़ी भी रंगीन होती है। बस नज़रों में बदलाव लाना है, हर रंग को अपना बनाना है। खुशियों की तरह रंगों को संभाल कर रखना है, खुशियों की तरह रंगों को संभाल कर रखना है। और देखिएगा कि दुनिया के इंद्रधनुष में खुद को खो कर पाना है, दुनिया के इंद्रधनुष में खुद को खो कर पाना है। खुशियाँ हासिल करना गमों को जीने के बाद आता है। होली के त्योहार पर प्रेमी प्रेमिका को रंगना चाहता है, कान्हा की बंसी की धुन पर मीरा को प्यार आता है। होली का त्योहार ढेर सारी खुशियों को अपने साथ लाता है, होली का त्योहार ढेर सारे रंगों को अपने साथ लाता है। और लास्ट लाइन्स हैं, वो आपके लिए ही हैं कि अंधेरा है अभी उजाला होने दो, अंधेरा है अभी उजाला होने दो, वक्त फ़िलहाल तुम्हारा है हमारा होने दो। कुछ सवालों के जवाब वक्त देता है, कुछ सवालों के नाम मनर सेठ है, जैसे कि बताया रवि सर ने। और हाल ही में वीडियो आई, सबने बहुत प्यार दिया उसको। तो जिसके लिए लिखी थी, जिस लड़की के लिए, जिस दिन उसने वीडियो देखी उसने मैसेज करा मुझे कि देखी तुम्हारी वीडियो मैंने। तो मैंने कहा मुझे पता है, सबने देखी है। तो सबने काफ़ी प्यार दिया, सबको बहुत धन्यवाद दूंगा और चाहूँगा कि इसको भी उतना ही प्यार मिले जितनी पहली वाली को मिला था। तो आज के लिए जो लिखा है वो बेसिकली एक जंग है दिल और दिमाग के बीच। कैसे दिल कहता है वो किसी को चाहता है और वापस भी लेने को मान जाता है, पर जो दिमाग है वो डटा रहता है कि नहीं, हम सख्त हैं और हम उसे वापस नहीं लेंगे। तो पेश कर रहा हूँ मेरी गज़ल कि अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, अब वापस मत आना। कि तुम्हें मुझे छोड़े हुए कुछ 1 साल 3 महीने और 16 दिन हो चुके हैं। इस समय में हम और लड़कियों की बाहों में मदहोश हो चुके हैं। ये गलत नहीं है कि तुम्हारी याद आती नहीं है, हाँ लेकिन सुबह शाम आती नहीं है। अब मेरे पास कलम है, कागज है, तुम्हारी याद में शायरी है। दिल में बुझ चुकी इस आग को फिर से जलाना मत। अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत। हाँ वो वक्त जरूर याद आता है जब हम साथ थे, खुशियों से भरे हम दोनों के हाथ थे। वो मीठे मीठे मेरे, वो खट्टे खट्टे तेरे, क्या प्यारे जज्बात थे। पर अब हवाओं में वो बात नहीं है, मेरे हाथों में जो तेरा हाथ नहीं है। पर इसमें मेरी कमजोरी समझ के मुझसे बात बढ़ाना मत। जो कमाल कभी दिखाया था वो फिर से दिखाना मत। मेरे दिल को 200 बीट्स पर मिनट की स्पीड से फिर से धड़काना मत। अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत। मेरी जिंदगी कि अब तू किसी और से दिल लगा बैठी है, किसी और के लिए वही अरमान सजा बैठी है। मैं जानता नहीं वो तुझ पे अपनी जान वारता है या नहीं, मैं जानता नहीं वो तुझ पर अपनी जान वारता है या नहीं। तुझे जीतता देख अपनी जिंदगी से हारता है या नहीं। अब रकीब से अपने दिल की बातें छुपाना मत।
जैसे रुलाया था मुझे उन सर्द रातों में, किसी और को रुलाना मत। जैसे मुझे कभी तड़पाया था तुमने, किसी को तड़पाना मत। अब मैं तुम्हें भुला चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत, मेरी जिंदगी में वापस आना मत। मुझसे बिछड़ने के बाद तूने भी कई लोगों से वादे किए हैं, उनके साथ जीने मरने के इरादे किए हैं, पर शायद हम दोनों जैसा इश्क तुझे एक बार ना हो, मेरे जैसा अब कोई तेरा दिलदार ना हो। तुझे बेवफा, तेरे बेवफा हो जाने पर कोई जान देने को तैयार ना हो, इसीलिए कहता हूँ उसे अपने हाथों से खाना खिलाना मत, उसे अपने हाथों की बनी चाय पिलाना मत, उसको बाहों में लेकर अपनी मुलायम उंगलियों से उसके बालों को सहलाना मत। जिस कदर मुझे बर्बाद किया था कभी किसी और को बर्बाद कर जाना मत। अब क्योंकि मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत, मेरी जिंदगी में वापस आना मत। पर फिर मिल जाओ कभी किसी कोने में, तो सोचकर हमारा इश्क मत लग जाना रोने में, क्योंकि शायद गलती तुम्हारी थी हमारे जुदा होने में। अपने आप को सही साबित करने के लिए गलतियों को समझाना मत। मेरी आंखों में अगर अब आंखें डालोगी तो इन आंखों को चुराना मत। जैसे गले लगाया करती थी मुझे पहले, फिर से गले लगाना मत। इस सख्त बन चुके लौंडे को फिर से पिघलाना मत। अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत, मेरी जिंदगी में आना मत। जैसे तुम्हें मिल चुका कोई और है अब, मैं भी किसी पर अब कुर्बान हूँ, मैं भी अब किसी पे कुर्बान हूँ। तुम जैसी ना जाने कितनी लड़कियाँ अब मुझ पे मेहरबान हैं। याद है वो मैसेज ना खोलती थी तुम जो मेरे, याद है वो मैसेज ना खोलती थी तुम जो मेरे। अब सुन लो, मेरे पास लड़कियों के अनसीन मैसेजेस की दुकान है। मुझे देखकर किसी और के साथ अब पछताना मत, मुझे देखकर किसी और के साथ अब पछताना मत। सदाएं देना, चीखना, चिल्लाना मत। अब मुझे उसे चूमते देख अपनी आंखों से आंसू बहाना मत। अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, मेरी जिंदगी में वापस आना मत, मेरी जिंदगी में वापस आना मत। याद कर वो वक्त जब तेरे लिए शायरी लिखा करता था, तुझे हर जगह मशहूर किया करता था, तुझ पर अपनी प्यार की सारी पूंजी लुटा दी थी, जिसके बदले में तूने मुझे बेवफाई की सजा दी थी। इसीलिए राय देता हूँ सबको, आप सब बैठे लोगों को राय दे रहा हूँ और जो सुन रहे हैं, कि इसीलिए राय देता हूँ सबको, अपनी जान किसी पे लुटाना मत। एक साधारण सी लड़की को खुदा बनाना मत, उसे पूजना मत, उसके सामने सर झुकाना मत। किसी को अपना इश्क स्वीकार कराने के लिए उसके सामने गिड़गिड़ाना मत। प्यार, प्रेम, इश्क, मोहब्बत के नाम पे अपना कटवाना मत। अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, तुम वापस आना मत, तुम वापस आना मत। शेर है कि पर अब तुझे खोने के बाद मैंने बहुत कुछ पा लिया है, मानो जमाने ने तो गले से लगा लिया है। तेरी तौहीन पे लिखी हुई शायरी अब लोगों को अच्छी लग रही है, तेरी तौहीन पे लिखी हुई शायरी अब लोगों को अच्छी लग रही है। तेरी बेवफाई के किस्से अब लोगों को सच्चे लग रहे हैं। कोई पूछे हमारे किस्से तो उन्हें झुटलाना मत, उन्हें अपने व्हाट्सएप पे किए झूठे कस्में वादे पढ़वाना मत, क्योंकि अब मैं तुम्हें भूल चुका हूँ, तुम मेरी जिंदगी में वापस आना मत। दोस्तों, ये तो था जो दिमाग कहता है कि वो सख्त है और वो किसी को वापस नहीं लेना चाहता, पर दिल क्या कहता है? दिल नर्म होता है सबका, तो दिल क्या कहता है आखिर में पेश कर रहा हूँ कि आना हो वापस मेरी ज़िंदगी में तो ज़्यादा दिमाग लगाना मत, हमें किसी और के वास्ते अब ठुकराना मत। अब के आओ तो किसी और से किए हुए वादे निभाना मत। तोड़ के गई थी जैसे मुझे पहले कभी, अब तोड़ के जाना मत। लगाती थी जो काजल उन नशीली आँखों पे, लगाती थी जो काजल उन नशीली आँखों पे, अब उन्हें अश्कों से बहाना मत। इस सख्त लौंडे को जो कभी पिघलवा दिया था, इस सख्त लौंडे को जो कभी पिघलवा दिया था, फिर से सख्त बनाना मत। अब के आओ तो छोड़ के जाना मत, अब के आओ तो छोड़ के जाना मत। और मक्ता पेश कर रहा हूँ कि अब के आओ तो खुद पे रोक लगाना मत, अब के आओ तो हमें फिर से आजमाना मत। अब वो वादे करके भूल जाना मत, अब के आओ तो किसी से घबराना मत। शर्माती थी जैसे पहले, अब शर्माना मत। अब के आओ तो बर्बाद करके जाना मत, अब के आओ तो छोड़ के जाना मत। और फिर भी इरादा हो तुम्हारे को हमें छोड़ के जाने का तन्हा, फिर भी इरादा हो तुम्हें हमें छोड़ के जाने का तन्हा,
तो खुदा के वास्ते मेरी जिंदगी में वापस आना मत, अब मैं तुम्हें भूल। कि उनकी छोटी छोटी बातों को पूरे ध्यान से सुनना, कि उनकी हर छोटी छोटी बातों को पूरे ध्यान से सुनना, उनकी कही गई मुझसे प्यार भरी एक लाइन को दिन में 100 बार रटना, और फिर जब उनका मुझसे ये कह देने से कि तुम मुझे नहीं समझते, तुम मेरे प्यार को नहीं समझते, कहना तो बहुत कुछ चाहता था ये दिल उनसे, पर फिर ये सोच कर कि कहीं उन्हें कुछ दर्द ना पहुंच जाए, अक्सर अपने जज्बातों को दिल में ही बसा लिया करती थी। हाँ, शायद मैं भी उनसे प्यार करती थी, पर वैसा नहीं जैसा वो मुझसे किया करते थे। और अब उनके प्यार करने का तरीका, और कुछ इस कदर से वो हमसे प्यार किया करते थे कि पास आने तक नहीं देते थे, पास आने तक नहीं देते थे, पर दूर भी कहाँ जाने देते थे। वो मानते थे कि हाँ माना, मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ, हाँ माना, मैं तुमसे अक्सर रूठ कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे मनाने का तरीका बेहद पसंद है। हाँ माना, मैं तुम्हें अक्सर छोड़कर चला जाया करता हूँ, क्योंकि मुझे तुम्हारे रोकने का तरीका बेहद पसंद है। अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, अक्सर बेख्याली में मैं भी तुम्हारा ख्याल किया करता हूँ, जब मेरा भी दिल तुमसे बात करने के लिए तड़पता है, लेकिन फिर ये सोचकर कि तुम ही मुझे याद कर लोगी, अपने दिल को कहीं और मशरूफ कर लेता हूँ। हाँ, शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसा तुम मुझसे किया करते हो। कि मुझे भी तुम्हारी फिक्र सताती है, मुझे भी तुम्हारी फिक्र सताती है, पर मैं फिक्र जता नहीं पाता हूँ। मुझे भी तुम्हारी फिक्र सताती है, पर मैं फिक्र जता नहीं पाता हूँ। पर तुम मुझसे दिल मत लगा बैठना, दिल फेक आशिक हूँ मैं, दिल तुम्हारा टूट ही जाएगा, क्योंकि ऐसी फिक्र तो मैं सभी के लिए जताता हूँ। पर हो सके तो कभी मुझे छोड़कर मत जाना, क्योंकि मुझे तुम्हारी जरूरत है। आखिरकार मुझे ऐसा प्यार करने वाला कहाँ मिलेगा। हाँ, शायद मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, पर वैसा नहीं जैसे तुम मुझसे किया करते हो। कि सहमति रख ली तेरी मुझे गैर बताने में, अपना मुझे भी आजकल कोई खैर नहीं लगता। सहमति रख ली तेरी मुझे गैर बताने में, अपना मुझे भी आजकल कोई खैर नहीं लगता। तुझे पहचानने से नकार रही है आवाम, इनकी बातों से ये तेरा शहर नहीं लगता। और तुझे मारने की हिमाकत करता मैं, मगर सुना है तेरे जिस्म को कोई जहर नहीं लगता। जी कि सहमति रख ली तेरी मुझे गैर बताने में, अपना मुझे भी आजकल कोई खैर नहीं लगता। तुझे पहचानने से नकार रही है आवाम, इनकी बातों से ये तेरा शहर नहीं लगता। और तुझे मारने की हिमाकत करता मैं, मगर सुना है तेरे जिस्म को कोई जहर नहीं लगता। एक शेर और सुन कि खामोशी का अपना मजा है, लफ्ज कोई बहरा नहीं देखा जाता। तेरी आंखों पर काजल की गिरफ्त तो ठीक थी, ये आंसुओं का पहरा नहीं देखा जाता। अपने हिस्से की खुशियां मैं लुटा दूं तुझ पर, तेरा उतरा हुआ चेहरा नहीं देखा। अब प्यार नहीं तुझसे, मैं हर दिन खुद को बस यही समझाती हूँ। मलाल तो ये है, सच जानकर भी क्यों अनजान रह जाती हूँ। तो जो लिखा था कि अच्छा तो तुम्हें प्यार है मुझसे, तो अच्छा तो तुम्हें प्यार है मुझसे, तो बताओ मोहब्बत भी निभा पाओगे क्या? कुछ बता दो थोड़ा अपने बारे में, मैं तुम्हें स्वाभिमानी हूँ मैं, तुम मेरा अभिमान बन पाओगे क्या? अच्छा तो तुम्हें प्यार है ना मुझसे, चलो छोड़ो यह बताओ, दिन के 2 पल निकाल रोज मेरा हाल पता पूछ पाओगे क्या? प्यार है ना तुम्हें मुझसे, तो मैं बता दूं तुम्हें कि तोहफे में चॉकलेट टेडी नहीं, मुझे इज्जत और वक्त दे पाओगे क्या? और महत्वाकांक्षी हूँ मैं, तुम मेरी आकांक्षा बन पाओगे क्या? अच्छा तो तुम्हें प्यार है ना मुझसे, तो बताओ मेरी रूह से इश्क कर उसे अपने रंग में रंग जाओगे क्या? थोड़ी अपनी मनवा कर थोड़ी मेरी सुनकर, थोड़ी अपनी मनवा कर थोड़ी मेरी सुनकर, मुझ संग जिंदगी बिताओगे क्या? और एक ये कि क्या तुम भी मुझसे बिछड़कर एक ढलती हुई शाम से हो गए थे? क्योंकि हमें शाम बहुत खूबसूरत लगती है, लेकिन वो हमें अंधेरे की ओर लेके जा रही होती है। तो क्या तुम भी मुझसे बिछड़कर एक ढलती हुई शाम से हो गए थे, यानी दिखने में खूबसूरत और अंधेरे की ओर बढ़ रहे थे? क्या तुम्हें भी सब उस आफताब की तेज रोशनी की तरह आंखों में चुभ रहा था?
क्या मेरी कमी से तुम्हारा भी मन मचल रहा था? क्या तुमने भी कभी लौटने की कोशिश की थी? क्या देख मेरी तस्वीर बीते हुए पलों पर रोशनी की थी? आंसुओं को छुपाकर नींद न पूरी होने का बहाना बनाकर, आंसुओं को छुपाकर नींद न पूरी होने का बहाना बनाकर, तिरगी में चश्म से हंजू बहाकर, क्या तुमने भी मुझे पुकारने की कोशिश की थी? क्या तुम भी खुद से गुनगुनाते थे बातें हम दोनों की आईने में देख देख कर जाते थे? क्या तुम भी मुझसे बिछड़ कर एक ढलती हुई शाम से हो गए थे, यानी दिखने में खूबसूरत और अंधेरे की ओर बढ़ रहे थे? देखिए कि अज्ञार ही बनना था, अज्ञार मतलब होते स्ट्रेंजर्स। ये अज्ञार ही बनना था तो प्यार क्यों बने? अज्ञार ही बनना था तो प्यार क्यों बने? मेरे असरार मेरे प्यार क्यों बने? नक्श तुम्हारे आज भी संभाल रखे हैं, तो बस इतना बता मेरे ख्यालों से भी ना जाने वाले ख्याल क्यों बने? और एक बार तो सोच लिया होता मुझे रुलाने से पहले, एक बार तो सोच लिया होता मुझे रुलाने से पहले, जो आंखें चूमते थे कभी तुम उन्हें इस तरह भिगाने से पहले। एक बार तो सोच लिया होता मुझे रुलाने से पहले, जो जान जान कहकर पुकारते थे तुम उसी की जान इस कदर निकालने से पहले। एक बार तो सोच लिया होता मुझे रुलाने से पहले। एवरीवन, एक बार पहले भी इस महफिल का हिस्सा रह चुकी हूँ और आज दूसरी दफ़ा यहाँ आना हुआ है। अगर मतलब लिखने को लेकर के बात करूँ तो बस इतनी सी कहानी है कि जो दिल तक आता है वो पन्नों पर उतर जाता है, बस। तो अगर मुद्दे पे आऊँ तो बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनको कभी ना कभी तो किसी ना किसी से मोहब्बत होती या फिर है अभी भी, लेकिन हर किसी की मोहब्बत जो है मुकम्मल नहीं होती। लेकिन कई बार मोहब्बत का नामुकम्मल होना ही मोहब्बत का मुकम्मल होना है। क्या होता है कि बड़े सारे लोग अक्सर तो यही कानून समझाने में लगे रहते हैं कि अगर प्यार करते हो उससे तो जाओ उसके पास, अगर प्यार करते हो उससे तो जाओ उसके पास। तो बड़ा ही मुश्किल हो जाता है जब हालात और नाते दूर तक का सफर तय करके ऐसे मोड़ ले लेते हैं कि खुद को ये समझाना पड़ता है कि अगर प्यार करते हो उससे तो मत जाओ उसके पास, कि अगर प्यार करते हो उससे तो मत जाओ उसके पास, क्योंकि शायद कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी में अब तुम्हारी नामौजूदगी ही उसके लिए मुनासिब है। तुम्हारी नामौजूदगी ही उसके लिए मुनासिब है। हाँ, शायद खुश तो नहीं है वो, पर उसके हिस्से अब वो अंधेरे नहीं आ रहे जो तुम्हारी ज़िंदगी में खुर्शीद हर शाम ढल करके तुम्हारी झोली में होता। हाँ, बेशक बड़ा मसरूफ तो नहीं है वो, पर महफूज है, क्योंकि उसके हिस्से अब वो तन्हाइयाँ नहीं आ रही जो तुम्हारे उसका दिल दुखाने पर हर शाम उसको नसीब हो जाती। हाँ, शायद अब भी घाव है, अब भी शायद घाव है, पर वो पायाब है। पायाब यानी कि कम गहरा। हाँ, शायद अब भी घाव है, पर वो पायाब है। बड़ा ही मुश्किल होता है खुद को समझाना कि अब लौट करके उसके ख्यालों तक में नहीं जाना, कि अब लौट करके उसके ख्यालों तक में नहीं जाना। जाने कितने ख्वाब ज़ेर होने लग जाते हैं, पलकों पर नशीन आंसू भी तुम्हें छोड़ जाने को तैयार हो जाते हैं, जब ये पता हो तुम्हें कि अब वक्त को सहारा बना करके उसके जहन से अपनी हर याद वापस लेकर के आनी है। जबकि अब वक्त को सहारा बना करके उसके जहन से अपनी हर याद वापस लेकर के आनी है, जबकि तुम ये जानते हो कि तुम्हारी आखिरी सांस के साथ तुम्हारा जिस्म छोड़ रही वो एक आखिरी याद भी उसी की। अब क्या है कि ये बातें जैसे तैसे करके लोगों की सुन के, जब मतलब आसपास वाले लोग भी यही कह रहे होते कि छोड़ो अब तो भूल जाओ, आगे बढ़ जाओ, ठीक है, दिमाग में तो घुस जाता है क्योंकि यही सब चलता रहता है। लेकिन जब दिल को समझाने की बात आती है तब बढ़ती है, क्योंकि दिल का तो कुछ ऐसा है कि तुम कितना ही समेट लो वो बिखरेगा, तुम कितना ही समेट
बिखरेगा, समझ लो दिमाग से कमबख्त दिल तो मुकरेगा। तो पता नहीं कैसे क्या कहकर कभी दिलासे देते हुए दिल को ये समझाना पड़ता है कि अब इस तारीख को लेकर के, तारीख का यहाँ पर मतलब है अंधेरा, कि अब इस तारीख को लेकर के उसकी सुबह से दूर जाने का वक्त आ गया, कि अब इस तारीख को लेकर के उसकी सुबह से दूर जाने का वक्त आ गया है कि तुम बस एक रात हो और उसकी सुबह का आफताब उसे सौंप करके लौट जाए। मालूम है दिल को और रूह भी अच्छी तरह से वाकिफ है, मालूम तो है दिल को और रूह भी अच्छी तरह से वाकिफ है कि तुम उसके हिस्सों में दाखिल रहने के लिए दाखिल नहीं हुए थे उसकी ज़िंदगी में, तुम तो बस कुछ किस्सों में दाखिल रहने के लिए आए थे। हाँ ये सब ठीक है, पर हर सच से गैर कहीं कोने में बैठी एक आखिरी उम्मीद होती है जो तुम तक खुद की आवाज़ पहुंचाने के इश्तियाक में रहती है कि तुम ठहर जाओ वो वापस आएगा, कि तुम ठहर जाओ वो वापस आएगा। इस एक कमबख्त आवाज़ के आगे बाकी की वो सारी उलझी सच्ची आवाज़ें फीकी पड़ जाती हैं और मुश्किल हो जाता है इस एक आवाज़ का कत्ले कर इसको वहीं कहीं अंदर ही दफना दो। मुश्किल है, करना होगा, मुश्किल है पर जाना होगा, मुश्किल है पर उसके हर टुकड़े को उस तक वापस पहुंचाना होगा। अरे फिर बेशक वो टुकड़ों में होगा पर वो पूरा। इसकी एक एक धड़कन को बिठा करके ये समझाना मुश्किल है, अरे पर दिल तो जानता है कि जो इश्क तुम्हारी हर सांस, हर लफ्ज, हर हर्फ, हर बात, हर एहसास में उसके लिए है, ये उसे तकलीफ के सिवाय कुछ याद रखने को नहीं दे सकता, ये उसे तकलीफ के सिवाय कुछ याद रखने को नहीं दे सकता, नहीं दे सकता। मुश्किल है पर मुनासिब है अब मन समझा लेना ही कि अगर तुम्हें बेपनाह मोहब्बत है उससे तो उससे फासले तो तुम्हें मुश्किल है, आसान तो नहीं पर रिलेशनशिप्स ऐसी होती है कि जहाँ हम अपना 100% दे रहे होते हैं पर सामने वाला किसी मजबूरी में आ जाए या कुछ भी कह लो, वो उतना नहीं पार्टिसिपेट करता या अपना पार्ट उतना नहीं उसमें इन्वॉल्व रह के करता। तो बस उसी के बारे में मैंने थोड़ा सा लिखा है और प्लीज़ इसको मेरी रियल लाइफ से ना करें। मेरी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी चल रही है और मेरे पति भी बहुत लविंग केयरिंग है, तो उसे ना करें। मेरे कंपोजिशन का टाइटल है पास हो पर साथ नहीं, कि यूं जिस्मों का मिल जाना नहीं मंजिल प्यार की, तेरा पास रहकर भी ना पास रहना आदत है वैसे यार की, कि यूं जिस्मों का मिल जाना नहीं मंजिल प्यार की, तेरा पास रहकर भी ना पास रहना आदत है वैसे यार की, कि मैं सामने तो हूँ तेरे पर करीब नहीं, पहचानता है तू मुझे पर जानता नहीं। यूं तो यूं तो मिल जाया करते हैं इत्तेफाक से भी, कि यूं तो मिल जाया करते हैं इत्तेफाक से भी, कि तेरी सर्द आहों की नरमी नहीं मिलती फरियाद से। इसी आस में हूँ मैं तेरे इर्द गिर्द, कि इसी आस में हूँ मैं इर्द गिर्द तेरे, कुछ तिलिस्म हो और साथ हो तू मेरे। जैसे साथ होना, पास होना, बहुत ही मतलब आप फिजिकली पास हो सकते हो किसी के, लेकिन इमोशनली उससे कितने कनेक्टेड हो नहीं हो ये ज़रूरी नहीं होता कि पास है तो वो गारंटी नहीं है कि आप हो, तो उसी के बेसिस पे है, तो उससे थोड़ा आप कनेक्ट कर पाएंगे। कि इसी आस में हूँ इर्द गिर्द तेरे, कि कुछ तिलिस्म हो और साथ हो तू मेरे,
कि कुछ पलों की ही खुशनसीबी सही कुछ तो हो, तेरे पास होने की मेरी जिद मुकम्मल तो हो। कुछ पलों की ही खुशनसीबी सही कुछ तो हो, तेरे पास होने की मेरी जिद मुकम्मल तो हो। तेरा रूखापन, तेरी बेपरवाही, तेरी बेइल्मी, तेरे रूखापन, तेरी बेपरवाही, तेरी बेइल्मी, बेवक्त हर पल खलती कमी तेरी, कि तुम पास हो पर साथ नहीं मेरे, जिंदगी में हूँ शुमार पर दिल में नहीं मैं तेरे, कि बस अब ना गुजारा है मुझे ना वाकफी तेरी। मतलब अब जब कोई पूरा अपना 100% दे रहा है और बहुत देता ही जा रहा है, लेकिन अब मुझे उसको लग रहा है कि आउटकम तो कुछ आ ही नहीं रहा, तो अब वो भी यही चाहता है कि इतने फ्यूटाइल एफर्ट्स करने का कोई फ़ायदा नहीं आ रहा, तो अब मतलब अपने सेटिस्फेक्शन के लिए, अपने लिए, अपनी खुशी में खुद रहना सीख लो। खुश कैसे रह सकते हैं अपनी ज़िंदगी में, रहना सीख लो। इसमें एक वर्ड है अजाब। अजाब का मीनिंग होता है पेन या पीड़ा, कि बस अब ना गुजारा है मुझे ना वाकफी तेरी, कि बस अब ना गुजारा है मुझे ना वाकफी तेरी, कि अब बस शिफा मिले अजाब से तेरी, कि मैं भी अपनी सी होकर रह जाऊं, कि मैं भी अपनी सी होकर रह जाऊं, कुछ तेरा नहीं बाकी रहे मुझ में भी, खुद अपनी ही चाहत हो जाऊं, खुद अपनी ही चाहत हो जाऊं। सूरज भाई ने थोड़ा संजीदा माहौल क्रिएट कर दिया था, तो थोड़ा उससे दूर जा रहा हूँ, मजाकिया एक सेंस में, एक प्यार के सेंस में आप सबको लेके जा रहा हूँ। मेरे साथ जुड़ने की कोशिश करिएगा। जो आज का पीस है वो बेसिकली एक डिफरेंस है, आप किसी को कैसे पा लेते हैं और कैसे किसी को अपना बना लेते हैं। क्योंकि जब आप किसी को पा लेते हैं तो आप उसको खो सकते हैं, पर जब आप किसी को अपना बना लेते हैं तो उससे जुदा होना एकदम नामुमकिन होता है। तो उसी थॉट पे है कि तुझे पा तो लिया था मैंने, कि तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका, कि तुझे पा तो लिया था मैंने, तुझे अपना बना ना सका, कि जिसकी रातें मेरे बिना होती ना थी, जिसकी रातें मेरे बिना होती ना थी, जो मुझे आई लव यू बोले बिना सोती ना थी, जिसकी रातें मेरे बिना होती ना थी, जो मुझे आई लव यू बोले बिना। आपको लगता है मेरी वाली तो अलग है, कि पर जब तू साथ थी तो सोचा था तू अलग थी सबसे, ये गलत फहमी पाल रखी थी कब से, पर तू भी बिल्कुल वैसी ही निकली, धोखेबाज दगेबाज, कि पर तू भी बिल्कुल वैसी ही निकली, साला दिल तोड़ के चली गई, बीच रास्ते में मेरा हाथ छोड़ के चली गई, पर जाने वाले को कौन रोक सकता है, पर जाने वाले को कौन रोक सकता है, क्योंकि हाथों में तो आ गई थी तू मेरे, क्योंकि हाथों में तो आ गई थी तू मेरे, पर तुझे लकीरों में लिखवा ना सका, तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका। और जब से वो किसी और की हो गई थी, जब से वो किसी और की हो गई थी, और याद आने लगे वो कस्में वो वादे, जब से वो किसी और की हो गई थी, याद आने लगे वो कस्में वो वादे, वो साथ जीने के, वो साथ मरने के इरादे, कैसे बेखौफ होके तूने कहा था तुम्हारा साथ कभी ना छोड़ूंगी, कैसे बेखौफ होके तुमने कहा था तुम्हारा साथ कभी ना छोड़ूंगी, ये सांसें बस तुम्हारे साथ और तुम पर तोड़ूंगी। उसे याद होगा आज भी, उसे याद होगा आज भी, मैं कहा करता था तुम्हारी खुशी में ही तो मेरी खुशी है, उसे याद होगा आज भी, मैं कहा करता था तुम्हारी खुशी में ही तो मेरी खुशी है, आज वो किसी के साथ है और खुश है, और मैं चाह के भी मुस्कुरा ना सका, वो किसी, तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका, और तेरी याद ना आए, तेरी याद ना आए, इसीलिए तुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया, तेरी याद ना आए इसीलिए तुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था, वो दरवाजा जो ले जाता था हमें उन मीठे लम्हों पे, उसे लॉक कर दिया,
तेरी याद ना आए इसलिए तुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था। वो दरवाजा जो ले जाता था हमें उन मीठे लम्हों पे, उसे लॉक कर दिया था। इस दरवाजे को कोशिश करी काफी लोगों ने खोलने की, इस दरवाजे को कोशिश करी काफी लोगों ने खोलने की, पर हमने इसकी चाबी किसी को ना दी। क्योंकि तुमने नहीं, हमने भी नहीं, तुमने भी नहीं, हमने भी नहीं। शायद तुम्हारी सारी सहेलियों ने हमारे साथ बेवफाई की, तुम्हारी सबने बेवफाई करी। दिल में जलती रही एक आग तेरे जाने के बाद से, दिल में जलती रही एक आग तेरे जाने के बाद से। लोग काफी आए पर इस आग को कोई बुझा ना सका। तुझे अपना तो बनाया था मैंने, पर शायद अपना किस्सा आगे बढ़ना ही ना था। ये शेर मेरे दिल के बहुत करीब है, मैं खास तवज्जो चाहूंगा कि पर शायद अपना किस्सा आगे बढ़ना ही ना था। तुझे मेरी दुल्हन बनके सजना ही ना था, कि शायद अपना किस्सा आगे बढ़ना ही ना था। शायद तुझे मेरी दुल्हन बनके सजना ही ना था। तेरे नाम के बाद मेरा नाम आना ही नहीं था, तेरे नाम के बाद मेरा नाम आना ही नहीं था। हमने तेरे हाथों का बना शादी के बाद खाना खाना ही नहीं था। क्योंकि शादी के वादे तो कर लिए थे एक दूसरे से, क्योंकि शादी के वादे तो कर लिए थे एक दूसरे से, पर मैं तेरी मांग में अपने नाम का सिंदूर सजा ना सका। तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका। और कौन कहता है हमने तुझे भुलाने की कोशिश नहीं करी, कौन कहता है हमने तुझे भुलाने की कोशिश नहीं करी। उन यादों के अदालत में अपनी हाजिरी नहीं करी। सब कर लिया देखकर, काश तेरी हसीन तस्वीर मेरे जहन से हट जाती। ये रातें, ये तन्हा रातें कट जाती। क्योंकि सिगरेट शराब और सब नशे कोशिश कर लिए करके, सिगरेट शराब सब नशे कर लिए कोशिश करके, पर तेरी नशीली आंखों जितना कोई मुझे झुमा नहीं सका। तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका। और आखिरी शेर है दोस्तों, खास तवज्जो चाहूंगा कि और जब जब वो रिहाई लगती है, जब जब वो रिहाई लगती है, तब तब हमें जुदाई लगती है। कि जब जब वो रिहाई लगती है, तब तक हमें जुदाई लगती है। उसके आने से मुस्कुराता था दिल मेरा, उसके आने से मुस्कुराता था दिल मेरा। पहले लगती थी जख्मों की दवाई, आज जख्मों की गहराई लगती है, आज जख्मों की गहराई लगती है। और पूरी जहां की खूबसूरती, पूरे जहां की खूबसूरती उसमें समाई लगती है। उसके झूठ में भी थोड़ी थोड़ी सच्चाई लगती है, उसके झूठ में भी थोड़ी थोड़ी सच्चाई लगती है। और दिल मासूम है मानता नहीं है, दिल मासूम है मानता नहीं है। उसकी वफा में भी थोड़ी थोड़ी बेवफाई लगती है, उसकी वफा में भी थोड़ी थोड़ी। और आखिरी पंक्तियां कि तुझे पूजा था, तेरे सामने सर झुकाया था, तुझे पूजा था, तेरे सामने सर झुकाया था। पर देखो तेरी बेवफाई के कारण मैं तुझे खुदा बना ना सका। तुझे पा तो लिया था मैंने, पर तुझे अपना बना ना सका, तुझे अपना बना ना सका। एक पता पूछना है मुझे, हंसते हंसते बता दो। एक पता पूछना है मुझे, हंसते हंसते बता दो। एहसासे लफ्ज उतार लिया है कागज पे मैंने। अरे भाई सुनो जरा, सोशल हाउस का रास्ता बता दो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मानसी है, मैं अमृतसर से आई हूँ। और मैं आपके सामने एक नज़्म पढ़ूंगी और उसके बाद कुछ पंक्तियाँ हैं, फिर मैं आपसे विदा लूँगी। तो ये जो नज़्म है इसका नाम है कि वो मुझे खोने से डरता है। जाहिर है इस नज़्म से कि किसी से मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ और वो मुझे खोने से डरता है। एंड यकीन करिए कि ये सबसे खूबसूरत एहसास होता है ज़िंदगी में, कि जब आपको किसी इंसान ने एहसास करवाया कि वो आपको खोने से डरता है। तो शुरू करती हूँ कि अपने 100 गमों को परा रख, कि अपने 100 गमों को परा रख, मेरा बस वो एक गम मिट जाए, ऐसी दुआ करता है। शुक्रिया कि अपने 100 गमों को परा रख, मेरा बस वो एक गम मिट
लग जाए ऐसी दुआ करता है। जी हाँ दोस्तों, उसका इश्क इस कदर मेरी रूह को छुआ करता है। कभी ख्वाब में भी देख ले मुझे दूर जाते खुद से, तो मेरे माथे को आकर चूम लिया करता है। मेरे माथे को आकर चूम लिया करता है। मैं खुशनसीब हूँ कि वो मुझे खोने से डरता है। शुक्रिया कि शिकायतें तो लाखों रहती होंगी उसे भी मुझसे, कि शिकायतें तो लाखों रहती होंगी उसे भी मुझसे, मगर करे मेरा कोई जिक्र तो तारीफों के पुल बांध दिया करता है। गवारा नहीं उसे कि कोई गंदी नजरों से देखे मुझे, कि गवारा नहीं उसे कोई गंदी नजरों से देखे मुझे। कमजोर मैं ना पड़ जाऊं इसलिए वो अक्सर मेरे कंधे पर अपना हाथ रख लिया करता है। शुक्रिया कि मेरी हर गलती की माफी है उसके पास, मेरी हर गलती की माफी है उसके पास, मगर मुझे कभी गलत करार नहीं करता। बेएतबारी लफ्ज मुझसे कोसों दूर रखता है, वरना कब का कह जाता मैं तुझसे प्यार नहीं करता। शुक्रिया शुक्रिया कि मेरे ऐब मेरी खामियां अपनाने की हिम्मत रखता है, मेरे ऐब मेरी खामियां अपनाने की हिम्मत रखता है। और परफेक्ट की बात जहां आए उसे अक्सर मेरा चेहरा दिखता है। कि शुक्रिया शुक्रिया कि देखने की तलब जब भी होती है उसे, वो बेवक्त मुझे वीडियो कॉल करता है। मैं खुशनसीब हूँ वो मुझे खोने से डरता है। वो सड़क पे चलते वक्त जब मुझे सेफ साइड पर करता है, कि वो सड़क पे चलते वक्त जब मुझे सेफ साइड पर करता है, कब तक उसकी पनाह में यूं रह पाऊंगी सोचकर मेरा मन सा भरता है। यूं इस कदर महफूज रखने के वादे तो उसने मुझसे किए, यूं इस कदर महफूज रखने के वादे तो उसने मुझसे किए नहीं, फिर भी निभाए जा रहा है। खुद हजारों बोझों के तले दबा हो बताएगा नहीं, और मुझे जिंदगी जीने का हौसला दिया जा रहा है। इसमें मैं आपकी खास तवज्जो चाहूंगी कि लड़ाई को वो सिर्फ लड़ाई समझकर, कि लड़ाई को वो सिर्फ लड़ाई समझकर मसला सुलझाकर मुझे सीने से लगाता है। यूं मुझसे दूर जाने के वो बहाने नहीं करता है। मैं खुशनसीब हूं कि वो मुझे खोने से डरता है। रो दूं अगर मैं तो, रो दूं अगर मैं तो वो भी कमजोर पड़ जाता है। आंसुओं की वजह तो पता चले जनाब, वो शख्स क्या उसके खानदान से लड़ जाता है। मेरे मुस्कुराने से उसकी सांसों, मेरे मुस्कुराने से उसकी सांसों की गिनती बढ़ जाती है। इतनी अहम हूँ मैं उसके लिए कि मेरे मुस्कुराने से उसकी सांसों की गिनती बढ़ जाती है। इतनी अहम हूँ मैं उसके लिए, वो ये बात मुझे बैठकर प्यार से समझाता है। मोहब्बत है तुमसे कभी खुलकर बोल नहीं पाता, मोहब्बत है तुमसे कभी खुलकर बोल नहीं पाता, मगर यकीन करें ये बोलने से पहले मुझे ये एहसास कराता है। सारे जहां की खुशियां इकट्ठी करके उसके कदमों में रख दूं, ऐसा मेरा भी दिल करता है। मैं वाकई खुशनसीब हूँ कि वो मुझे खोने से डरता है। और अंत में मैं लिखती हूँ कि आजमाइश मैं भी क्यों करूँ उसकी, जिसने देख इतना प्यार करता हूँ कहकर अपने दिए प्यार को कभी नहीं नापा। ज़रूरी मतलब ऐसा होता है कि हाँ हम एफर्ट्स करते हैं किसी के लिए, तो कोई बड़ा काम करते हैं तो हम कहते हैं देख इतना प्यार करता हूँ इसलिए मैंने करा, तो हम अपने प्यार को नाप रहे हैं। तो उस पर लिखा है कि आजमाइश मैं भी क्यों करूँ उसकी, जिसने देख इतना प्यार करता हूँ कहकर अपने दिए प्यार को कभी नहीं नापा। लो आज सबके सामने कहती हूँ, मैं भी आपसे बेइंतहा मोहब्बत करती हूँ पापा। बहुत शुक्रिया। अगर थोड़ा सा वक्त हो तो मैं चंद लाइनें बोलना चाहूँगी, अगर थोड़ा सा वक्त मुझे और मिले। कि ऐसा होता है कि जब लड़की अपने माँ बाप के घर में होती है ना, तो उसे जो प्यार मिलता है ना, जो प्यार का वो लेवल होता है ना, वो आगे कोई शख्स भी पूरा नहीं कर सकता, सबको पता है। मगर फिर भी वैसा प्यार वो थोड़ा सा एक्सपेक्ट करती है अपने हस्बैंड में, तो या अपने प्यार करने वाले में। तो किस तरह के शख्स को अपनी ज़िंदगी में बुलाना चाहती है। एक लड़की की तरफ से लिखा है कि सो जाऊं मैं कभी ठंड में, कि सो जाऊं मैं कभी ठंड में सोफे पर, बिन जगाए मुझे कंबल उड़ाकर मेरे कमरे तक पहुंचा सको तो चले। कि खूब बारिश हो जिस दिन, खूब बारिश हो जिस दिन और मैं जमकर भीग जाऊं,
बस करो, बीमार पड़ जाओगी कहकर छत से मुझे नीचे पुकार सको तो चले आओ। भूख नहीं लगी कहकर जिद करूंगी, भूख नहीं लगी कहकर जिद करूंगी, जब एक एक निवाले को अपना नाम देकर खिला सको तो चले आओ। शुक्रिया कि बिन कहे मेरी ख्वाहिशों को कोई समझ आए, इतना काबिल कोई नहीं मेरी नजरों में, कि बिन कहे मेरी ख्वाहिशों को कोई समझ आए, इतना कोई काबिल नहीं मेरी नजरों में। मगर हाँ, मेरी आधी जुबान से निकली चीज को कुछ पलों में तुम मेरे हाथ में थमा सको तो चले आओ। शुक्रिया कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हंसी, कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हंसी, मगर चेहरे पर मेरे मुस्कान हो। किस बात का गम है पूछकर मुझे सीने से लगा सको तो चले आओ। मेरी छोटी सी छोटी खुशी के खातिर अपनी लाखों खुशियों का गला दबा सको तो चले आओ। कभी बन ठन के घूमने जाएं कहीं पर, कि हम दोनों कभी बन ठन के घूमने जाएं कहीं पर, मुझसे ज्यादा खूबसूरत लगने के बाद भी लाओ तुम्हारी एक तस्वीर खींच दूं कह सको तो चले आओ। बहुत शुक्रिया। और बस ये 2 लाइनों के बाद मैं आपसे विदा लेती हूँ कि माँ बाप से मोहब्बत मुझे कोई नहीं कर पाएगा, ये यकीन है मुझे, कि माँ बाप से मोहब्बत मुझे कोई नहीं कर पाएगा, ये यकीन है मुझे, मगर उनकी थोड़ी सी भी छवि तुम मुझे खुद में दिखा सको तो चले आओ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नमस्कार सभी को। अगर मगर से शुरू करती हूँ। ये वो अगर मगर क्या लगा रखा है, ये वो अगर मगर क्या लगा रखा है, ये बताओ मुझे घर पे क्या बता रखा है। ये वो अगर मगर क्या लगा रखा है, ये बताओ मुझे घर पे क्या बता रखा है। और मेरे सिवा ये कौन इतनी खास है, मेरे सिवा ये कौन इतनी खास है, जिसके नाम के साथ दिल लगा रखा है। कि जो सताते हैं हर रात वो तेरी यादों के बुलबुले हैं, कब छुपा है कुछ छुपाने से रात सबके खुले हैं, कि कब छुपा है कुछ छुपाने से रात सबके खुले हैं। और जो उठा रहे हैं उंगलियां मेरे किरदार पर, जो उठा रहे हैं उंगलियां मेरे किरदार पर, जरा पूछो उनसे वो कौन से दूध के दूध। कि बरस रहे हैं बादल काली घटा छंट रही है, एक शाम किसी के इंतजार में कट रही है। बरस रहे हैं बादल काली घटा छंट रही है, एक शाम किसी के इंतजार में कट रही है। बस हमको ही नसीब नहीं कुर्बत उनकी, वैसे उनकी चाहत सरेआम बट रही है। जो गांव तलक आता था मेरे दीदार को, जो गांव तलक आता था मेरे दीदार को, अब उनकी भी नजरें हमसे हट रही हैं। कि मेरे होते हुई किसकी मजाल इतनी, और मेरे होते हुई किसकी मजाल इतनी, जो देख उसको एक टक रही है। बरगे गुल से नाजुक लड़की, कि बरगे गुल से नाजुक लड़की बन उसके इश्क में जोगन भटक रही है। ली थी सांस आखिरी दफा उनके सीने से लगकर, ली थी सांस आखिरी दफा उनके सीने से लगकर, अब तो हर घड़ी बस सांस अटक रही है। वैसे फरवरी जा चुकी है, पर ये फरवरी में लिखी थी इसलिए फरवरी का जी करे इसके अंदर। कि सुना था होती है मोहब्बत मुकम्मल फरवरी में, सुना था होती है मोहब्बत मुकम्मल फरवरी में, पर मेरी तो आंख में ये तिनके सी अटकती है। कि बेखौफ लड़की खौफ खाती है उसके पास ना होने से, कितना डरती है एक पागल उस पागल को खोने से। और एक झलक तक मुझे नसीब नहीं उसकी हर दुआ में मांगने पर, एक झलक तक मुझे नसीब नहीं हर दुआ में मांगने पर, फिर क्या फायदा मेरे ऐसे सच्चे आशिक होने से। सोचा रफ्ता रफ्ता चला जाएगा, कि सोचा रफ्ता रफ्ता चला जाएगा, पर एक जिंदगी निकल गई इस दाग को धोने में। और मैं सोच के शर्मसार हो जाती हूँ, कि मैं सोच के शर्मसार हो जाती हूँ कि मेरा ताल्लुक रहा है ऐसे शख्स घिनौने से। कि मैं
शर्मसार हो जाती हूँ कि मेरा ताल्लुक रहा है ऐसे शख्स घिनौने से। तू बन भवानी तू बन दुर्गा दिखा दे अपना दम, जो कहते हैं अबला मिटा दे उन सब के भ्रम। कि तू बन भवानी तू बन दुर्गा दिखा दे अपना दम, जो कहते हैं अबला मिटा दे उन सब के भ्रम। कुछ होगा नहीं हासिल लड़की यहाँ बैठ के रोने से। जो नाप देती थी कभी सारे गांव की सड़कें, जो नाप देती थी कभी सारे गांव की सड़कें, मैंने देखा है उस लड़की को दुब के बैठे किसी कोने में। मैंने देखा है उस लड़की को दुब के बैठे किसी कोने में। और ज्यादा बड़ी हसरतें नहीं मेरे मौला मेरे, ज्यादा बड़ी हसरतें नहीं मेरे मौला मेरी। बस कर दे इस काबिल कि मैं लाद दूं मेरी माँ को सर से पांव तलक सोने।